अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग एवरीवन। होप आई एम ऑडिबल। प्लीज लेट मी नो सो दैट वी कैन स्टार्ट। यस सर। थैंक यू सो मच। ओके सो लेट अस स्टार्ट द सेशन। First of all, we will be seeing that what we have done in the last session. In the last session, I think we started with the memory allocation scheme. In memory allocation scheme, we have categorized the memory management techniques, as you can see. Memory management techniques. So memory management techniques. And we came to know that we can have memory management technique for two domains. One was for uniprogramming environment, second was for multiprogramming environment. So we have considered for multiprogramming because uniprogramming is not our concern. Okay, is not a concern of worry. So we considered the multiprogramming environment, and then we came to that we can have the allocation in the contiguous manner, or we can say contiguous allocation scheme. And the second one is non-contiguous allocation scheme. Okay, and it was also clear that in the contiguous allocation scheme, so in the contiguous allocation scheme, the memory will be allocated one after another. That's when short, simple, and straight. In non-contiguous manner, the memory will be allocated, anywhere in the memory space. Okay. तो यूजर स्पेस में कहीं पर भी मेमोरी एलोकेट हो सकती है। एंड इट वाज आल्सो क्लियर दैट के इन आर मेन मेमोरी दैट वी हैव ऑलरेडी सीन इन द मेन मेमोरी सम पार्ट इज रिजर्व फॉर द ऑपरेटिंग सिस्टम एंड द रिमेनिंग वन इज फॉर द यूजर स्पेस। सो दे आर बेसिकली कैटेगराइज्ड इन द कर्नल स्पेस एंड द यूजर स्पेस, सिंपली कॉल्ड एज द ऑपरेटिंग सिस्टम स्पेस एंड द यूजर स्पेस। Okay, in user space, all the processes. Okay, because your application is going to become the process. Okay, later on. So these processes will come and execute at the user space. So it was clear. After that, contiguous allocation, we have again two categories. In contiguous allocation, when we are going to allocate the memory one after another, then we are having multi-programming with fixed number of tasks. We call it as MFT, and multi-programming with variable number of tasks. Okay, it means that the we also call it as a variable partitioning. Okay, पहले एक बार advice कर लेते हैं. In the multi-programming with the fixed number of tasks, it also called as fixed partitioning scheme. In this we have equal size and unequal size partitioning scheme. We have equal size and unequal size partitioning scheme. In equal size partitioning scheme, we are having partition in the memory space. You can see over here. So the memory space, the usual space has been divided into equal number of partitions. Okay, so all the partitions are having equal space, equal amount of partition, where the size is the same thing. You can see 8 KB, 8 KB, 8 KB, 8 KB. So all the partitions are equal. So if you are having any incoming process having 2 KB of memory, then the remaining space will be lost. Okay. So we have seen this thing in the equal size partitioning, and उसको फिर थोड़ा सा हम लोग ने vary करके देखा, ठीक है? थोड़ा vary कैसे किया? चलो भाई थोड़ा सा अलग-अलग type के बनाते हैं, because the process we will come for execution are not of equal size. Okay, the process may come of different sizes. Okay, so let us create the partition of different sizes. Okay, so if we will create the partition of different sizes, then it is also a good idea. It comes under the unequal size partitioning scheme. Both these partitioning schemes comes under the fixed partitioning scheme. फिक्स पार्टीशनिंग स्कीम में क्या हो रहा है कि हमारे जो पार्टीशन है वो स्टार्टिंग में हम लोग बना रहे हैं, डिवाइड मेमोरी इनटू फिक्स पार्टीशन। ओके, हम लोग प्रोसेस का वेट नहीं कर रहे,
वी आर नॉट वेटिंग फॉर दी प्रोसेसेस, ये प्रोसेस विल कम, दे विल कम विद देयर रिक्वायरमेंट्स एंड अकॉर्डिंग टू देयर रिक्वायरमेंट्स वी विल एलोकेट द मेमोरी. दिस इज नॉट द सिचुएशन इन द फिक्स्ड पार्टीशनिंग स्कीम, बट दिस इज द सिचुएशन इन द वेरिएबल पार्टीशनिंग स्कीम दैट वी आर गोइंग टू लर्न टुडे. ओके, सो रिमेंबर मैं इतना सब आपको पूरा रिवाइज इसके लिए करवाया हूं कि बिकॉज़ वी हैव टू मूव टू द वेरिएबल पार्टीशनिंग स्कीम. ओके, द पार्टीशंस आर ऑफ द डिफरेंट साइजेस, इक्वल इक्वल अगर इक्वल है, इक्वल साइज पार्टीशनिंग स्कीम है, तो इन दैट द पार्टीशन विल बी ऑफ द डिफरेंट साइजेस. ओके सॉरी, इक्वल इक्वल साइजेस, सेम साइजेस. एंड इफ इट इज अ अनइक्वल साइज पार्टीशनिंग जो आप लोग यहां पर देख रहे हैं, तो अगर इक्वल साइज है तो इसके अंदर क्या होगा, आपके सेम साइजेस के. ओके, अगर अनइक्वल साइज है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डिफरेंट साइज के पार्टीशन. ठीक है, लेकिन बनेंगे स्टार्टिंग में, चाहे इक्वल साइज हो चाहे अनइक्वल साइज हो. ओके, लेकिन बनेंगे पार्टीशन स्टार्टिंग में. वंस क्रिएटेड, दिस पॉइंट इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट. ओके, वंस क्रिएटेड वी कांट चेंज द पार्टीशन. ओके, वंस द पार्टीशन हैज बीन क्रिएटेड वी कैन नॉट चेंज द पार्टीशन. ठीक है, बट ये काम आपका आगे चल के हम लोग अगर देखेंगे तो वेरिएबल में इसको थोड़ा सा और अच्छा, इसके अंदर काफी ड्रॉबैक्स मिलेंगे हम लोग को. एक बार देखो, यहाँ पर आपका पार्टीशन पी वन आ गया, द रिमेनिंग सिक्स केबीज वेस्ट है, क्या करें, कुछ नहीं हो सकता. इक्वल साइज पार्टीशनिंग में इतना बड़ा बड़ा हम लोग का लॉस हुआ. ठीक है, तो फिर उसके उस लॉस को रिमूव करने के लिए हम लोग ने वी कम वी केम एट द अनइक्वल साइज पार्टीशनिंग. अनइक्वल में हम लोग ने हर एक पार्टीशन पार्टीशन 1 2 3 4 एज यू कैन सी, तो एक बनाए 2 KB का, 4 KB का, 6 KB का एंड 8 KB का. ऑल द पार्टीशंस आर क्रिएटेड ऑफ द डिफरेंट साइजेस. चलो भाई, जो जो रिक्वायरमेंट, थोड़ा छोटा आया तो छोटे में एडजस्ट करेंगे, बड़ा वाला आया तो बड़े में एडजस्ट करेंगे एंड सो. ओके, सो वी डिसाइडेड अकॉर्डिंगली, बट व्हाट हैपेंस, लेकिन उसके अंदर भी प्रॉब्लम हुआ. सी फॉर एग्जांपल, K1 केम विथ ऑफ विथ 2 KB, सो 2 KB तो एडजस्ट हो गया. देन P2 कम्स विद द 3 KB, तो हमारे पास में 3 KB का कोई नहीं है. ठीक है, अगर फिर ऐसा है तो फिर हर एक के लिए अलग अलग आप बनाते बैठो स्टार्टिंग में, बिकॉज यू डोंट नो द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द प्रोसेस आर कमिंग फॉर एग्जीक्यूशन. ठीक है, आपको रिक्वायरमेंट पहले से पता है, नहीं पता है, तो आप तो अंधाधुंध बनाने वाले हो ना. जैसे आपने अभी बनाया 2 KB बना लिया, आपको नहीं पता कि 2 KB का आने वाला है या नहीं. यू हैव क्रिएटेड 4 KB, 6 KB एंड 8 KB, तो ये आपने अपने दिमाग से सोचा है कि दिस पार्टीशन के साइजेस के हो सकता आ सकते, आसपास के आ सकते, सो ये आपने गेस किया. ओके, सो ये गेस करने के बाद में आपके जब प्रोसेस आए तो उसके अंदर आपने फिर एडजस्ट करना, लेकिन उसमें भी हम लोग को थोड़ा बहुत लॉस हुआ. चलो, लॉस कम तो हुआ, वहां पर 6 के आपका 6 KB लॉस हुआ था, लेकिन यहाँ पर आपका कम लॉस हुआ. फॉर एग्जाम्पल, सेकेंड प्रोसेस कम्स विद द 3 KB and we are not having exactly same size partition. That is, हमारे पास 3 KB का तो नहीं है. क्या कि हम लोगों ने इसको we have adjusted, we have allocated the process through into the second partition which was of 4 KB. फिर हमारा 1 KB loss हुआ. ठीक है, यहाँ पर हमारा 1 KB फिर भी गया. ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, internal fragmentation. ओके, fixed partitioning के अंदर मेमोरी या प्रोसेस को एलोकेट करने के बाद जो स्पेस आपका बच जाता है, दैट इज इंटरनल फ्रेगमेंटेशन. ओके, आपने आप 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 आपने से जिन लोगों ने पार्टीशन पर काम किया है, जब भी आप लोग विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम जब भी आप उसे डील करते हैं, तो जिन्होंने इंस्टॉलेशन किया है, पार्टीशनिंग किया है, उनको ये चीजें पता रहेंगी. उसके अंदर जब करते हैं तो उसमें काफी जगह पर कहीं कहीं ड्राइव बनाने के बाद में जगह बचती है, तो उसको फ्रेगमेंटेशन होते हैं, तो फिर वो मतलब कि उस फ्रेगमेंटेशन को रिमूव करना होता है. तो बहरहाल, जो टॉक्स अबाउट, ये तो हमारा ये हुआ लास्ट का. मैं आपको इसके लिए इतना घुमा फिरा के बताया पूरा रिविजन, ताकि हम लोग को वेरिएबल साइज पार्टीशनिंग समझ में आए. ठीक है, सो कमिंग विद द मल्टी प्रोग्रामिंग विद द वेरिएबल नंबर ऑफ टास्क, मल्टी प्रोग्रामिंग विद वेरिएबल नंबर ऑफ टास्क, आई विल एक्सप्लेन यू विद द हेल्प ऑफ द डायग्राम. मल्टी प्रोग्रामिंग विद वेरिएबल, तो बहुत सारे पॉइंट्स है और मैं कौन से लिखना नहीं चाहता, मैं आपको यहीं से बता देना चाहता हूँ. ठीक है, और वो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, आपको याद में रखना है, और फिर उसको पॉइंट के बेस पर आपको पूरा एक्सप्लेनेशन यू कैन डू. ओके, नाउ
now start. Multi-programming with variable number of tasks, or we also call it as a dynamic partition. वहाँ पर क्या बोले थे? Static partition. यहाँ पर क्या बोलेंगे? वहाँ पर fixed size, आपको अपना अपने क्या बोला था वहाँ पर? Fixed partitioning scheme. यहाँ पर क्या है? Variable partitioning scheme. उसको हम लोग also, it is also called it, it was also called a static partitioning scheme. It is also called a static partitioning scheme. And it is also called as dynamic partitioning. तो दो तीन नाम इसका पकड़ के चलो, ठीक है? So let me write down the name of the multi-programming with variable number of tasks, ठीक है? Variable number of tasks, ठीक है? इसको हम लोग बोलते हैं dynamic partitioning also, ठीक है? So I will write dynamic partition. उसके अलावा इसको हम लोग और बोलते हैं वेरिएबल पार्टिशनिंग स्कीम आल्सो. क्या यहाँ पर लिखा मैंने? वेरिएबल पार्टिशनिंग, वेरिएबल पार्टिशनिंग. ओके, तो ये हुआ. अभी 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 हम लोग आते हैं हमारे स्कूल. ओके, सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस, मेरे बच्चे एक्चुअली थोड़ा मस्ती कर रहे हैं. ओके, सो लेट अस स्टार्ट विद द न्यू टॉपिक दैट इज मल्टी प्रोग्रामिंग विद वेरिएबल पार्टिशनिंग स्कीम. या सबसे पहले उसका नाम बोलेंगे हम लोग प्रोग्रामिंग विद वेरिएबल नंबर ऑफ टास्क. जैसे हम लोगों ने इसका नाम दिए थे मल्टी प्रोग्रामिंग विद फिक्स नंबर ऑफ टास्क, मल्टी प्रोग्रामिंग विद वेरिएबल नंबर ऑफ टास्क, ठीक है? मतलब जो टास्क है आपकी वेरिएबल. और यहाँ पर उसको हम लोगों ने वेरिएबल पार्टिशनिंग स्कीम भी बोला है. एंड ऑल्सो यू कैन कॉल इट एज अ डायनामिक पार्टिशनिंग, जैसे स्टैटिक पार्टिशनिंग एंड डायनामिक पार्टिशनिंग, ठीक है? सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल कभी भी जब आपको न्यू चीज पढ़ेंगे या न्यू चीज आप लोग इंट्रोड्यूस करेंगे देन ऑब्वियसली यू विल हैव टू शो द यू नो द डिसएडवांटेजेस ऑफ द प्रीवियस वन, ठीक है? पहले वाले के डिसएडवांटेज बता के आप न्यू चीज को इंट्रोड्यूस करते हैं. तो पहले वाला ऐसा था, वैसा था, वैसा था, नाउ ये प्रोडक्ट आपका ऐसा, ठीक है? सो हमारे जो मेन प्रॉब्लम था, मेन प्रॉब्लम एक प्रॉब्लम था हमारे स्टैटिक पार्टिशनिंग के अंदर, और जिसको हम लोग बोलते हैं फिक्स द पार्टिशनिंग स्कीम के अंदर, दैट यू हैव ऑलरेडी सीन दैट इज द इंटरनल फ्रेगमेंटेशन. द मेन प्रॉब्लम वाज वेस्टेज ऑफ मेमोरी. ओके, सो मैं आपकी जो मेमोरी है यहाँ पर वेस्ट हुई. ओके, वी हैव सीन इवन दैट ऑफ 1 KB वेस्ट हुई, लेकिन वेस्ट हुई. ओके, दैट वी हैव ऑलरेडी सीन. ओके, आपने यहाँ पर देखा हम लोगों ने अनइक्वल साइज पार्टिशनिंग स्कीम के अंदर भी हमारा वेस्टेज हो जाता. यहाँ पर 1 KB वेस्ट हो गई, यहाँ पर 1 KB हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, बट वेस्ट हो रही है. ओके, और जो इक्वल साइज पार्टिशनिंग में तो बहुत भर भर के हो रही है. ओके, तो इसको ये हमारा मेन हम लोग ने टारगेट बनाया कि ये हमारा वेस्टेज ऑफ मेमोरी हो रही है, दैट इज इंटरनल फ्रेगमेंटेशन इज हैपनिंग व्हिच इज नॉट करेक्ट. ओके, सो इसको हम लोग को रिमूव करना है. ओके, सो वेरिएबल इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज वेरिएबल पार्टिशनिंग स्कीम और डायनामिक पार्टिशनिंग स्कीम. ओके, तो मैंने पॉइंट वाइज लिख दिया हूं, सो वी कैन एटलीस्ट रिमेंबर दीस पॉइंट्स. ओके, सो
So it create partition dynamically. Now, what about this particular scheme? That is multi-programming with dynamic partitioning scheme or variable partitioning scheme. अभी करता क्या है? अभी तो बोल रहे हैं ना, ठीक है, आपका पहले वाला ये ऐसा है वैसा है, तो अभी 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 करता क्या? ठीक है, इट क्रिएट्स पार्टीशन डायनेमिकली टू मीट द रिक्वायरमेंट ऑफ ईच रिप्लेसमेंट प्रोसेस. ठीक है, देखो जो वर्ड बोल रहा है ना, वर्ड के ऊपर ध्यान. इट क्रिएट्स पार्टीशन डायनेमिकली. सो योर पार्टीशंस आर गोइंग टू बी क्रिएटेड डायनेमिकली, नॉट एट द स्टार्टिंग ऑफ द सिस्टम जनरेशन टाइम. हमारे स्टैटिक में क्या होता था, फिक्स पार्टीशनिंग स्कीम में क्या होता था, द पार्टीशंस वर क्रिएटेड एट द सिस्टम जनरेशन टाइम. सो इफ द पार्टीशंस वर क्रिएटेड एट द सिस्टम जनरेशन टाइम, देन हमारा कोई कंट्रोल नहीं रहा. व्हाट साइज ऑफ द प्रोसेस विल कम, ऑफ व्हाट साइजेस, ओके, वी डोंट नो इवन अबाउट दैट. ओके, सो हियर वी आर गोइंग टू क्रिएट द पार्टीशंस dynamically to meet the requirement of the each requesting process. For example, the process one comes with the 8 TB of requirement. So 8 GB चाहिए. So we'll create the partition of 8 TB. We'll create the partition of 8 TB and then we'll allocate. हाँ चल बाबा जा. कुछ हुआ वेस्टेज नहीं हुआ. This is your dynamic partition. है तो बहुत सिंपल. लेकिन मैं थोड़ा सा उसको स्लोली जा रहा हूँ. So that each and everyone understands. Okay. I hope everyone is understanding till now. Okay. So, second point है, third, fourth point है, when memory becomes free, it is added to the pool. Okay, अब जाहिर बात है, the process when the process has been allocated the memory, we have allocated the memory to the processes, so it is not going to stay for long. Okay, when it complete its execution, it will release the memory and it will execute, it will take action. Okay, तो ये for sure तो होने वाला है. तो व्हेन मेमोरी बिकम्स फ्री, इट इज एडेड टू द पूल. ओके, अगर साथ में है, पार्टीशन साथ में है, तो वो आपका पूल में ऐड हो जाएगा, मतलब दोनों ऐड हो जाएंगे. लेकिन अगर ऊपर नीचे, मैं आपको बताऊंगा सिचुएशन, तो दैट सिचुएशन इज वेरी सिंपल, आप एक बार खाली देखेंगे तो आप समझ जाएंगे. ठीक है, सो व्हेन व्हेन द व्हेन द मेमोरी बिकम्स फ्री, सो इट इज एडेड टू द पूल. बेसिकली जहां मेमोरी फ्री होती है तो आपके पूल में ऐड हो जाएगी. फॉर एग्जाम्पल आपके पास टोटल मेमोरी थी फॉर एग्जाम्पल 40 KB. ठीक है, यूजर स्पेस के अंदर 40 KB मेमोरी थी. सो आउट ऑफ दैट 40 KB आपने 10 KB 10 KB 10 KB 5 KB आपने दे दिया. बोलो कितना हुआ, 35 KB हुआ. अब बचा कितना, 5 KB. ये समझो आपका पूल. ओके, अभी ये पूल के अंदर फॉर एग्जांपल 5 KB वाला जो प्रोसेस एग्जीक्यूट हो रहा था, उसका हो गया कंप्लीट, एग्जीक्यूट कंप्लीट हो गया, उसने 5 KB फ्री करके चला गया, वो करके कंप्लीट करके चला गया. That 5 KB will be added to the remaining empty 5 KB and it becomes the 10 KB. So ये हो गया आपका pool memory. Okay? अरे समझ रहा है, एक बार जरा मुझे respond करो, whether you people are getting or not. समझ में आ रहा है कि नहीं? अब तक हम लोगों ने नक्शे निकालना शुरू नहीं किए, नए डायग्राम बनाने शुरू. When I will draw the diagram, then sure, for sure you will understand the concept. बहुत simple concept है, कुछ ज़्यादा नहीं इसके अंदर. And from tomorrow we are going to start with the memory. स्ट्रेटजीज एलोकेशन स्ट्रेटजीज हम लोग स्टार्ट करेंगे. नो वन इज रिस्पॉन्डिंग आई थिंक, या तो आवाज नहीं आ रही आप लोगों को, या तो समझ में नहीं आ रहा. व्हाट इज द रीजन, व्हाट इज एग्जैक्ट रीजन, मुझे बताओ. जिक्रा, फरहान, अनस, दानियाल, कौन है यहाँ पर अभी बताओ मुझे. समझ में आ रहा है? ठीक है, ओके. सो ये हो गया पॉइंट, द लास्ट पॉइंट. एक बार जो भी थ्योरी पार्ट है, थ्योरी पार्ट को मैंने एकदम कंसाइज करके लिया, इतने सारे पॉइंट्स में से मैंने खाली ये पॉइंट निकाल के मेरे वीडियो में डाला. ठीक है, सो आप वीडियो गो थ्रू करेंगे तो आपको ये चीजें मिलेंगी. सो मेमोरी मैनेजर कंटिन्यूज क्रिएटिंग एंड एलोकेटिंग द पार्टीशंस to the requesting process until all physical memory is exhausted. तो चलो अब तो example लेना बनता है. ठीक है, so ये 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 रही हमारी memory. ठीक है, इस memory ये इस diagram को मैं draw कर लूँगा, मेरे को सामने को बाद में निकालना. ठीक है, so this is my user my operating system. मुझे हर जगह draw करना पड़ता है. ठीक है, so now this is operating system and this is the user space. मैं बार-बार नहीं लिखूँगा because we all are aware of that.
okay, this is the user space and this is the kernel space, okay, and kernel space where the operating system resides, okay. So this is the user space. In user space, for example, when process one comes, अब यहाँ पर हम लोग we are not creating the partition at the system generation time. We are going to create the partition dynamically for the upcoming requesting process. Okay, for example, process one comes with the request of maybe 8 KB. Okay, अच्छा ये जो space है ये भी space आपका fix है, ठीक है, ये space कुछ ना कुछ तो रहेंगे ना कि unlimited है, अनलिमिटेड कॉलिंग तो होगा नहीं यहाँ पर, ये आपका गरीब बात है कुछ ना कुछ रहेगा. फॉर एग्जाम्पल ये हो गया आपका 40 KB, ठीक है, एग्जाम्पल ले रहा है जस्ट टू अंडरस्टैंड, ओके, नॉट अ बिग डील. सो दिस इज ऑफ आपका यूजर स्पेस इज ऑफ 40 KB एंड प्रोसेस वन कम्स विद द रिक्वायरमेंट ऑफ 8 KB, ओके, सो वी हैव एलोकेट ओनली 8 KB. तो चलो आपने यहाँ पर उसको 8 KB दे दिया, ठीक है, तो ये हो गया आपका प्रोसेस वन विद 8 KB, ध्यान रहे, ठीक है. प्रोसेस टू आते हैं, मैं यहाँ पर लिखता हूँ, यहाँ पर जगह नहीं है, तो प्रोसेस टू भाई साहब आते हैं, इनको चाहिए 15 KB. देखो अब कितना वेरिएबल रिक्वेस्टिंग है इनका, इनका कितना वेरिएशन है रिक्वेस्टिंग में. प्रोसेस वन कम्स विद द 8 KB एंड प्रोसेस टू कम्स विद द ऑलमोस्ट डबल, दैट इज 15 KB, ऑलमोस्ट डबल. ओके, सो वी हैव एलोकेटेड P2, हम लोगों ने P2, हम लोगों ने प्रोसेस टू को एक सेकेंड पार्टीशन क्रिएट किए ऑफ 15 KB, तो 15 KB का बना दिया. ओके, अब प्रोसेस थ्री आता है, चलो फटाफट करते हैं इसको, कि 20 KB का आता है. तो मुझे यहाँ से काउंट करके बताना कहाँ पर आपकी मेमोरी एग्जॉस्ट तो नहीं हो रही है, बिकॉज आई वॉन्ट टू कॉन्सेंट्रेट ऑन दिस पर्टिकुलर वन. मेमोरी मैनेजर कंटिन्यूज क्रिएटिंग एंड एलोकेटिंग, क्रिएटिंग एंड एलोकेटिंग द पार्टीशन टू द रिक्वेस्टिंग प्रोसेस. P1 आया, दिया, P2 आया, दिया, P3 आया, दिया, प्रोसेसेस अंटिल ऑल फिजिकल मेमोरी इज एग्जॉस्टेड, जब तक के पूरी मेमोरी आपकी एग्जॉस्ट होनी चाहिए. सो P2 दे दिए हम लोगों ने 20, ठीक है, सॉरी P3 को दे दिए 20 KB. बोलो कितना हुआ, 20, 30, 30, 35, 35 और 8 कितना होता है, बोलो जल्दी, 35 और 8, 40, ऊपर ऊपर गया कि नहीं ऊपर, ऑब्वियसली ऊपर, हम लोगों ने ध्यान नहीं दिया, ठीक है. एक काम कर लेते इसको 45 KB कर लेते, ठीक है, तो इसको हम लोग 40, ठीक है. अब समझना है तो भाई थोड़ा सा आगे पीछे कर सकते हैं, चीटिंग नहीं है. तो ये हमारा 45 KB का, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, तो 20 हो गया, 20, 30 हो गया, 30, 35, 35, 40, 40, 43 हो गया. अब कितनी KB बचा है यहाँ पर, ओनली 2 KB इज रिमेनिंग राइट नाउ, ठीक है. सो 2 KB इज द एम्प्टी स्पेस, आई कॉल इट एज द एम्प्टी स्पेस, ठीक है. अब बराबर है ना, एक बार देख लो, काउंट कर लो, चेक कर लो, ठीक है. सो P1 आपने एलोकेट किया, P2 एलोकेट किया, P3 एलोकेट किया, और यहाँ पर कोई पार्टीशन नहीं था, आपने एम्प्टी. सो व्हाट यू हैव डन, योर मेमोरी मैनेजर विल कंटिन्यू, योर मेमोरी मैनेजर मैनेजर कंटिन्यूज क्रिएटिंग, कंटिन्यूज क्रिएटिंग एंड एलोकेटिंग. पार्टीशन क्रिएट किया और एलोकेट किया P1 को, पार्टीशन क्रिएट किया, एलोकेट किया P2 को, पार्टीशन क्रिएट किया एंड एलोकेटेड को P3. ओके, continues creating and allocating partitions to the requesting process. The requesting processes are P1, P2, and P3. Okay? Until all physical memory is exhausted. So, आपके पास में only 2 KB बचा. आपके पास में process number 4 है. It requires 10 KB. क्या कर सकते हैं आप? देंगे इसको? आपके पास में जगह ही नहीं. तो आप बोले, आप P4 को बोलेंगे भैया, आप तो wait ही करो. हम आपको नहीं दे सकते. Until all the physical memory get exhausted. आगे आगे बढ़ते हैं. तो यहाँ पर मैंने एग्जांपल लिया, हर हर डायग्राम को मैंने अलग अलग यहाँ पर ड्रॉ किया हूँ, ठीक है, हम लोग भी वैसे ही करते हैं. तो यहाँ पर मैंने पूरा डायग्राम एक ही में ड्रॉ कर दिया, लेकिन हमको आगे चल के उसका काम, ठीक है. सो मैं आपको डायरेक्टली इसे समझा देता हूँ, ठीक है. इस डायग्राम को यहाँ पर तो मैंने ड्रॉ कर ही दिया, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है. सो इन द डायग्राम ए यू कैन सी वी हैव अ यूजर स्पेस व्हिच इज अबाउट 896 KB, ठीक है. तो एग्जांपल है, तो कुछ भी मैंने एक मेमोरी ले लिया, तो वी हैव अराउंड 896 K एंड आई थिंक 128 K इज गिवन फॉर द ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है. सो आउट ऑफ दिस 896 K, फॉर एग्जांपल प्रोसेस वन कम्स एंड इट हैज अ रिक्वेस्ट, इट इज रिक्वेस्टिंग फॉर 320 K मेमोरी. प्रोसेस वन कम्स विद द रिक्वेस्ट ऑफ 320 K मेमोरी, ठीक है. तो भाई साहब, हम लोग, हमारे पास जगह थी, हम लोग ने एलोकेट कर दी, ठीक है.
So P1 process has been allocated memory. They have created the partition of 320K, exactly 320K, and they have allocated वही है, ठीक है? तो P1 को हम लोग ने दे दिया, ओके? अब P1 को देने के बाद ना इसके बाद जगह यहाँ पे मैं इसलिए दे रहा हूँ because everything is calculated over. वहाँ पर फिर calculate करो, या ले भी सकते लेकिन हमारा time waste होगा, इसके लिए हम इसी में ले, ठीक है? तो इसको मैं अलग भी ले सकता था लेकिन डायग्राम है ऑलरेडी, इसके लिए मैं इसी में, ठीक है? तो P1 को after allocating 320 के memory to the requesting process P1, we have remaining space that is 576K. इतना क्लियर है डायग्राम बी में, ये बताया। In coming to the diagram C, okay. After allocating P1, after allocating P1 in the first partition, that was the requirement of P1 only. So we have created the partition of that size only, and we have allocated the P1 into the first partition. हो गया पहला काम। Second process come and say कि भाई I need 224 की, मेरा जो requirement है वो 224 की का, ठीक है? So we were having enough space, I think 576 की space हमारे पास था। So we have allocated it. चलो भाई ये भी दे दो, कोई इशू नहीं है। तो हम लोगों ने P2 को भी दे दिया, 224K भी हमारा गया। अब कितना बचा? 352K, चलो वो भी दे दिया। कमिंग टू द डायग्राम डी, प्रोसेस थर्ड कम्स विद द रिक्वायरमेंट ऑफ 288K, तो 288K भी उसको देने के बाद हमारे पास बचती है 64K, ठीक है? ऑलरेडी कैलकुलेटेड है, ठीक है? सो हमारे पास में भी जगह बचती है। अच्छा, अब अगर कोई प्रोसेस अगर आता है, if any process that is P4 or any other process comes with the requirement of with the request of more than 64K, then we cannot allocate the memory to those processes because we don't have, okay? हमारे पास जब है नहीं तो हम उसको दे नहीं सकते, okay? जब नहीं दे सकते तो भाई सामने वाले को बोलेंगे वेट करो, या फिर जब तक के कोई दूसरा प्रोसेस छोड़ के जाता नहीं तो जब तक तो आपको वेट करना पड़ेगा। यहाँ तक सबको क्लियर है, ठीक है? द मेन यहाँ पर भी प्रॉब्लम है, यू कैन सी यहाँ पर देखो मैंने प्रॉब्लम लिखा, ठीक है? सो यहाँ पर भी हमारे पास प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम क्या देखते हैं सबसे पहले। सो ओएस कीप्स अ टेबल ऑफ फ्री एंड ऑक्यूपाइड मेमोरी, ठीक है? सो दिस इज मैंने एकदम शॉर्ट में लिखा, सो यू कैन राइट डाउन दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट इन अ वेरी सिंपल वे, ठीक है? उसको पूरा एक्सप्लेन करके ऊपर से हेडर फुटर ट्रेलर सब कुछ लगा के आप इसको राइट कर सकते हो। So your operating system is going to maintain a table or going to create a table in which all the entries of freed and occupied memory at the time of instant, how much memory is been allocated and how much memory is free right now, ठीक है? तो कितनी free है, कितनी empty है, कितनी occupied है, वो सारा information एक table में operating system maintain करेगा। ये एक point, ठीक है? Hello, creating partitions of the right size, okay? So here in the variable partitioning scheme we are creating the partition of exactly the right size, okay? So exactly equal size का हम लोग partition बना रहे हैं, ठीक है? अब भले ही आगे चल के वो issue बनेगा, वो issue मैं आपको बताऊंगा कैसे, ठीक है? So internal fragmentation is eliminated. internal fragmentation क्या था हमारा, अगर आपको याद रहेगा तो, see in this diagram, see this internal fragmentation, ठीक है? P1 को allocate करने के बाद में 6KB हमें ना not used, ये मेरा इंटरनल फ्रेगमेंटेशन हो गया, ठीक है? तो इस इंटरनल फ्रेगमेंटेशन को बचाने के लिए आप, क्योंकि आपने पार्टीशन फिक्स पार्टीशन बना दिया था, ठीक है, तो आप कुछ नहीं कर सकते थे, तो उसके लिए हम लोगों ने वेरिएबल पार्टीशनिंग स्कीम लाई थी, ठीक है? सो विद द हेल्प ऑफ दिस वेरिएबल पार्टीशनिंग स्कीम वी वर एबल टू एलिमिनेट द इंटरनल फ्रेगमेंटेशन। तो इंटरनल फ्रेगमेंटेशन तो भैया साहब खत्म हो गया, ठीक है? लेकिन अब एक नया प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम ध्यान से देखना, ठीक है? सपोज मैं एक काम करता हूँ, इसको अलग से ड्रॉ करता हूँ ताकि आपको क्लियर हो। ये वाला जो डायग्राम है ना, P1 P2 P3 वाला डायग्राम यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ, सो दैट आपको समझ में, यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ। सो दिस इज माय मेमोरी स्पेस, ये मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्टीशन 1 दिया, पार्टीशन 2 दिया, पार्टीशन 3 दिया, ठीक है? एंड चलो पहले मैं लिख देता हूँ पार्टीशन 1, पार्टीशन 2, पार्टीशन 3, एंड दिस इज द एम्प्टी स्पेस। तो आई विल राइट यहाँ पर एम्प्टी स्पेस, ठीक है? पार्टीशन 1 अराउंड मेरा 320K का गया, 320K ये गया 224 का। मैं यहाँ पर इसके लिए कॉपी कर रहा हूँ कि अभी जो नया कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे तो वो हम लोग को थोड़ा विजुअलाइजेशन समझ में। 288K, ओके, के सब में लिख रहा हूँ, ठीक है? बुक में भी लिखा था इसका यूनिट, तो 64K हमारा भी एम्प्टी, ठीक है? अब यहाँ से हमारे पास एक न्यू प्रॉब्लम है।
internal fragmentation we have successfully eliminated. That is okay. अभी चलो मान लो कि हमारा प्रोसेस वन कंप्लीट हो गया, एक सेकंड ना, लाइक जो सामने आ रहा है कंस्ट्रक्शन चल रहा है, ओके, सो वी हैव सक्सेसफुली एलिमिनेटेड द इंटरनल फ्रेगमेंटेशन प्रॉब्लम, बट वी हैव वी प्रॉब्लम दैट इज द प्रॉब्लम ऑफ कोड्स. ओके, सो सपोज प्रोसेस 1 एंड प्रोसेस 3 हैज कंप्लीटेड इट्स एग्जीक्यूशन. मैंने आपको बताया दे आर नॉट गोइंग टू स्टे फॉर लॉन्ग. ओके, सो व्हेन दे विल कंप्लीट देयर एग्जीक्यूशन दे विल बी एंड दे विल सी द मेमोरी. दैट्स अ वेरी सिंपल वन. ओके, सो एग्जांपल योर प्रोसेस 1 हैज कंप्लीटेड द एग्जीक्यूशन and your process 3 has also completed the execution. So, inka bhai execution ho gaya complete. Execution completed. Jab execution complete hota hai, toh kya hota hai phir? Chalo, diagram draw karte hain hum log wapas se, isi diagram ko. See, multiple diagrams aap log draw karenge agar exam mein bhi, so then only you will be able to explain the concept properly. Okay? Here, I am doing in the same way. Okay? So, remember, aapko bhi aise kehna hai, ki aapka operating system, ye aapka jagah tha, ये आपकी जगह थी. मैं थोड़ा सा डायग्राम एक्सटेंड कर रहा हूँ, ठीक है. सो ये वाली हमारी स्पेस थी 320 की थी, लेकिन ये भाई साहब प्रोसेस वन कंप्लीट होके जा चुके हैं, ठीक है. दे हैव फ्लाइट प्रोसेस वन प्रोसेस टू सॉरी प्रोसेस वन एंड प्रोसेस थ्री भाई साहब निकल ली हवा में, ठीक है. अब बचे आपके प्रोसेस टू स्टिल इज एग्जीक्यूटिंग राइट. सो ये हमारा 320 के स्पेस यहाँ पर फ्री हो गया बीच में, ठीक है. अब ऊपर ऑपरेटिंग सिस्टम है, नीचे आपका प्रोसेस टू है, लेकिन बीच में जगह खाली होगी, ठीक है. उसके बाद में आपका प्रोसेस टू यहाँ पर जो कि 224 के का है, प्रोसेस टू इज स्टिल एग्जीक्यूटिंग, ये भाई साहब अभी तक रुके हैं. प्रोसेस थर्ड जो के जा चुका है, प्रोसेस थर्ड जो के इट हैज ऑलरेडी कंप्लीटेड इट्स एग्जीक्यूशन एंड वी हैव 288 के ऑफ स्पेस रिमेनिंग राइट नाउ. ओके, वी हैव 288 के ऑफ स्पेस रिमेनिंग राइट नाउ. ओके, और लास्ट में हमारा 64K तो बाकी है, ठीक है. अब दिस इज द सिचुएशन. ओके, मैंने आपको बताया वी हैव गॉट अ न्यू प्रॉब्लम एंड द न्यू प्रॉब्लम्स आर दिस, ठीक है. अब अगर हमारे पास में अगर कोई ऐसा प्रोसेस आता है विच इज हैविंग द रिक्वायरमेंट ऑफ 340K, अगर कोई प्रोसेस देयर इज एनी प्रोसेस हुज रिक्वायरमेंट इज 380 और 340 KB, देन व्हाट यू विल डू. आपके पास में 320, 288 एंड 64, आपके पास में बहुत ज्यादा स्पेस है अगर आप कैलकुलेट करने जाएंगे ना. सो 320 प्लस 288 प्लस 64, बट कहाँ कहाँ पर है? अलग अलग जगह पर. अलग अलग जगह पर क्यों है? बिकॉज आपने भाई डायनामिक पार्टीशनिंग किया था, ठीक है. सो ये जो प्रॉब्लम्स हमारा आएगा, इन प्रॉब्लम्स को हम लोग बोलते हैं होल्स. वाइवा क्वेश्चन है, व्हाट आर द होल्स इन वेरिएबल पार्टीशनिंग स्कीम. ओके, होल्स क्या है? तो बेसिकली हमारे ये होल्स है, और आगे चलते हैं. इतना पहले समझा सबको, होल्स किसको बोलते हैं हम लोग? एवरीवन प्लीज लेट मी नो. एकदम गुम नहीं, मत बैठो, एटलीस्ट रिस्पॉन्ड करो. क्या समझा? नहीं समझा? ओके, गुड. सो वी हैव दिस टू स्पेस, दैट इज 320 KB, 288 KB. अच्छा देखो, ये 288 KB, 288 KB. अच्छा, मैंने आपको जो एग्जाम्पल दिया यहाँ पर आपका फुलफिल हो सकता है, लेकिन मैंने आपको बताया दी. सो फॉर एग्जाम्पल 288 KB और 64 KB, ये आपने पार्टीशन बनाया था पहले, ठीक है. पार्टीशन बनाया था और फ्री होने के बाद में आपका 64 का जो पूल मेमोरी थी, तो पूल मेमोरी में आपका एड हो गया, तो आपके पास में स्पेस है, यानी आप उसका रिक्वायरमेंट कम्प्लीट कर सकते थे. 340 शायद हो भी सकता है, मैंने कैलकुलेट किया, ठीक है. सो चलो वापस देखते हैं. अभी हमारे पास में अगर कोई अपकमिंग प्रोसेस है, फॉर एग्जांपल वी हैव प्रोसेस नंबर 4, ओके. अभी हमारे प्रोसेस नंबर 1, 2 और 3 नंबर हो चुके हैं, ठीक है. सो वी हैव फोर्थ नंबर ऑफ प्रोसेस, दैट इज प्रोसेस 4 कम्स विद द रिक्वायरमेंट ऑफ 280 KB. सो वी हैव गॉट द अनदर सीन, वी हैव गॉट अनदर सिनेरियो. P4 कम्स विद द 280 के ऑफ रिक्वायरमेंट, ठीक है. अब इसको आप लोग कैसा फुलफिल करेंगे?
चलो भाई साहब आ जाओ मैदान में। तो ये रहा आपका, वापस से मैं डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ, ये रहा ऑपरेटिंग सिस्टम, ये था आपका स्पेस जो कि 320 वाला स्पेस था, मैं लिखता हूँ बिकॉज ये पार्टीशन क्रिएट हुआ है आपका, पार्टीशन क्रिएट हुआ है और ऊपर नीचे दोनों जगह पार्टीशन होने की वजह से एंड कॉज ऑफ द पार्टीशन फ्रॉम ऑन द अबव आल्सो दैट इज वी हैव ऑपरेटिंग सिस्टम पार्टीशन एंड इन द डाउन साइड आल्सो वी आर हैविंग P2 का पार्टीशन वेयर P2 इज एग्जीक्यूटिंग। सो आपका जो P1 है वो मूव नहीं हो सकता, ना ऊपर जा सकता नीचे जा सकता है, ठीक है। सो वी हैव गॉट सम रेस्ट्रिक्शन। तो ये आपका जो 320 है एज इट इज पार्टीशन बना रहे, ठीक है। देन वी हैव 224, ध्यान से देखना, वापस से मैं एक एक और एक दो होल्स और क्रिएट करके बताता हूँ आपको। उसके बाद में हमारा ये वाला है 288 के और ये 64 के, ठीक है। सो P4 कम्स विद द रिक्वायरमेंट ऑफ 280 के, P4 कम्स विद द रिक्वायरमेंट ऑफ 280 के। सो व्हाट वी थॉट के भाई ये तो जगह आप कहीं और यूज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ भी है जगह आपका। ये P2 भाई साहब का अभी तक तो हुआ नहीं, P2 भाई साहब अभी तक चल रहे, ओके। तो P4 कम्स विद द रिक्वायरमेंट ऑफ 280 के, सो व्हाट वी हैव डन, आपने 280 के भी मतलब 320 में से 280 के आपने ले लिया, ठीक है। अगेन आपने यहाँ पर एलोकेट कर दिए, ये किसको एलोकेट किया आपने, मुझे इसको नहीं बताना था। हाँ चलो, सो ये भाई साहब आपने दे दिए P4 को, क्योंकि मुझे लिखना था P4, तो आपने दे दिया 280 के भी। अब बोलो 320 में से 280 गया, कितना बचा, 20 20 40 के भी बच गया आपका, राइट। तो अगर आपका 40 के भी बचता है तो दिस इज द 40 के भी स्पेस रिमेनिंग राइट नाउ। अगेन दिस कैन बी कॉल्ड एज अ, दिस कैन बी टर्म्ड एज अ होल, इसको हम लोग होल बोल सकते हैं, ठीक है। आफ्टर एलोकेटिंग आपका जो भी था, एलोकेट करने के बाद में डायनेमिकली आपने एलोकेट किया बेस्ड ऑन द रिक्वायरमेंट ऑफ द प्रोसेस, आपने एलोकेट किया, फिर उसके बाद में फिर आपका क्या बच रहा है, यहाँ पर होल्स बच रहे हैं। तो ये होल्स आगे आगे जाके वापस से प्रॉब्लम क्रिएट कर, ठीक है। तो ये भी आपके होल्स है। अगर चलो आपका एक और, मैंने यहाँ पर और एग्जाम्पल लिया हूँ आपका, फॉर एग्जाम्पल P5 कम्स विद द रिक्वायरमेंट, P5 कम्स विद द रिक्वायरमेंट ऑफ अराउंड समथिंग कुछ कितना कितना रिक्वायरमेंट है, जो भी मतलब था उसका रिक्वायरमेंट। तो यहाँ पर अगर हम लोग ने इसको दे दिया फॉर एग्जाम्पल, तो P5 को हम लोग ने दे दिया, P5 कम्स विद द रिक्वायरमेंट ऑफ अराउंड 200 KB से, देखो क्योंकि 88 केस के अंदर बच रहा है। सो P5 कम्स विद द रिक्वायरमेंट ऑफ 200 K, ओके। सो इफ इट हैज द रिक्वायरमेंट ऑफ 200 K देन वी विल एलोकेट ओवर हियर, और कहीं तो हम लोग दे नहीं सकते, 40 KB में दे नहीं सकते, 64 में दे नहीं सकते। अब ये एक बचा आपका 288 जो आपने पहले बनाया था। सो वी विल एलोकेट द P5 इनटू दिस पार्टीशन दैट इज 288 K। अभी अब यहां पर आपका जो बच रहा है दैट इज 88 K बच रहा है, ठीक है। I will mark this particular location as a lining item, ठीक है। ये आपका क्या है अभी बेसिकली यहाँ पर होल्स। तो ध्यान में एक चीज क्लियर रखना है आपको कि फिक्स पार्टीशनिंग स्कीम में वी हैव इंटरनल फ्रेगमेंटेशन प्रॉब्लम एंड इन वेरिएबल पार्टीशनिंग स्कीम वी हैव प्रॉब्लम्स ऑफ होल्स, ओके। इन फिक्स पार्टीशनिंग स्कीम वी एलोकेट द पार्टीशन, सॉरी वी क्रिएट द पार्टीशन एट द सिस्टम जनरेशन टाइम ओनली, बट इन वेरिएबल पार्टीशनिंग स्कीम वी क्रिएट द पार्टीशन अकॉर्डिंग टू द रिक्वेस्टिंग प्रोसेस डायनामिकली। डायनामिकली इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके। मतलब जब आते हैं तभी बनाएंगे, ठीक है। तो पहले से बना के नहीं रखेंगे। सो ये था आपका वेरिएबल पार्टीशनिंग स्कीम, ओके। सो और कुछ बच रहा है यहाँ पर, नहीं बच रहा। सो इनमें, ठीक है। सो यहाँ तक आपका ये जो होल्स है, ये होल्स आर दी प्रॉब्लम्स इन योर, दीज आर दी प्रॉब्लम्स इन वेरिएबल पार्टिशनिंग स्कीम, ऑल्सो कॉल्ड एज डायनामिक पार्टिशनिंग स्कीम, ओके। सो यहाँ तक हुआ हमारा वेरिएबल पार्टिशनिंग स्कीम। एंड फ्रॉम टुमारो आई थिंक फ्रॉम द नेक्स्ट सेशन वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द नेक्स्ट टॉपिक दैट इज एलोकेशन स्ट्रेटजी। तो बहुत सिंपल है, एग्जाम में क्वेश्चन आता है उसके बेस पर आपका एक एक्सपेरिमेंट भी, ठीक है, और है बहुत सिंपल। तो यहाँ तक किसी को डाउट, यहाँ तक किसी को कुछ पूछना है, हम लोग ने आज खाली इतना किए हैं। वेरिएबल नंबर ऑफ पार्टिशनिंग, सॉरी वेरिएबल नंबर ऑफ टास्क आल्सो कॉल्ड एज डायनामिक पार्टिशनिंग, आल्सो कॉल्ड एज वेरिएबल पार्टिशनिंग, ठीक है। इन द वेरिएबल पार्टिशनिंग हम लोग ने, मैंने पूरा एक्सप्लेन आपको ये डायग्राम के थ्रू, यहाँ के स्टेटमेंट के थ्रू एक्सप्लेन किया।
स्लाइड में ज्यादा नहीं लिखा, बट ऑल कम्स इन द रिकॉर्डिंग ओनली, सो यू कैन रेफर द रिकॉर्डिंग विच विल बी अपलोडेड ऑन माई यूट्यूब चैनल, देन यू कैन गो थ्रू और उसमें से आप एक बार गो थ्रू कर सकते हो, ठीक है। ऑलवेज रिमेम्बर व्हेन यू एट द टाइम ऑफ प्रिपरेशन फॉर द एग्जामिनेशन, वेदर इट इज ऑनलाइन ऑफलाइन जो भी, बिकॉज दिस दिस एग्जाम विल बी मे बी ऑफ योर ऑनलाइन प्लस जो भी होता है आपका, जैसे लास्ट टाइम हुआ ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन, तो इसके अंदर बेसिकली आपको जब रियल टाइम जो आप लोग लेक्चर सुनेंगे, सो तभी जाकर आपको जो चीजें कॉन्सेप्ट है वो चीजें आपको, हो सकता है अभी आपका दिमाग कहीं और हो, कहीं आप कुछ और सोच रहे हैं, सो एट दिस मोमेंट ऑफ टाइम हो सकता है कि आपने वो चीज पिकअप पिक नहीं किए हो, बट व्हेन यू सी द लेक्चर अगेन, थोड़ा सा आप फास्ट फॉरवर्ड करके देखेंगे, सो यू विल बी नोइंग एंड यू विल कम टू नो अबाउट फ्यू कॉन्सेप्ट मोर, ओके। बाद में चल के कुछ कुछ कॉन्सेप्ट और क्लियर भी होते हैं, जैसे आप लोग एक बार गो थ्रू करते जाए, ओके। सो आई होप एवरी वन हैज अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट ऑफ डायनेमिक पार्टीशनिंग। एवरी वन प्लीज रिस्पॉन्ड वेदर यू पीपल्स हैव अंडरस्टूड दिस टॉपिक और नॉट।